नमस्कार दोस्तों, रेमेडी अपडेट्स चैनल में आप सबका स्वागत है। दोस्तों, आप अगर सूखी खांसी और बलगम वाली खांसी से परेशान हैं तो आप किस प्रकार घरेलू उपायों के द्वारा उसको ठीक कर सकते हैं, यही आज के वीडियो में हम बताएंगे। दोस्तों, लेकिन उससे पहले अगर अभी तक आपने रेमेडी अपडेट्स चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि हमारे आने वाली नई वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच सकें, और साथ में लगे हुए बेल आइकन को दबाना मत भूलना दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। दोस्तों, खांसी, छींक, उबासी आदि शरीर की स्वाभाविक क्रियाएं हैं। खांसी शरीर की सुरक्षा प्रणाली का एक रूप है जो गले में या फेफड़ों में कोई रुकावट आ जाती है तो खांसी चलती है, जिसमें फेफड़ों से तेजी से हवा निकलती है ताकि रुकावट दूर हो जाए। सांस में रुकावट के कारण किसी प्रकार का तरल, बाहरी गंध, सूक्ष्म जीवाणु या कफ आदि हो सकते हैं। खांसी सूखी भी हो सकती है दोस्तों, या बलगम कफ वाली तरह खांसी भी हो सकती है। थोड़ी बहुत खांसी चलना सामान्य होता है और बिना किसी उपचार के अपने आप 1-2 सप्ताह में ठीक हो जाती है। लेकिन यदि खांसी तेज चलती हो और बढ़ती जा रही हो, गले में गांठ या सूजन दिखाई दे, वजन कम हो गया हो, आवाज़ बदल गई हो, खांसी के साथ साथ खून आता हो, सांस लेने में दिक्कत आती हो, छाती में दर्द होता हो या बुखार रहता हो, तो दोस्तों तुरंत डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए। दोस्तों, सूखी खांसी है या बलगम वाली खांसी, आज हम आपको ऐसे उपाय बताएंगे जो इसको जड़ से ख़त्म कर देंगे दोस्तों। तो ये दोस्तों जानते हुए कौन कौन से उपाय हैं जिनसे आप सूखी और बलगम वाली खांसी में आराम पा सकते हैं। दोस्तों, भुनी हुई फटकरी 10 ग्राम और देसी खांड 100 ग्राम बारीक पीसकर दोनों को आपस में मिला लें। बराबर मात्रा की 14 पुड़िया बनाएं। रात को सोते समय एक पुड़िया 1 कप गुनगुने दूध के साथ लें। इससे सूखी खांसी ठीक हो जाती है। तर खांसी हो तो गुनगुने पानी के साथ लें, इससे पुरानी खांसी भी ठीक हो जाती है दोस्तों, काली मिर्च के बारीक पीस लें। इसमें से 2 चुटकी आधा चम्मच शहद मिलाकर चाट लें। दिन में 3 बार लें, खांसी में आराम मिलता है। दोस्तों, अदरक का रस 1 चम्मच और शहद 1 चम्मच दोनों को मिलाकर हल्का सा गुनगुना करके चाट लें। दिन में 3 बार लें। 3-4 दिन लेने से बलगम वाली खांसी में बहुत आराम मिलता है। बच्चों को कम मात्रा में देने से उनकी खांसी ठीक हो जाती है। दोस्तों, यदि छाती में कफ सूखकर जम गया हो तो 2 गिलास पानी में 2 चम्मच पिसी अलसी मिलाकर उबालें। 1/3 रह जाने के बाद मसल कर छान लें। इसमें 2 चम्मच मिश्री मिला दें। इसमें से 1-1 चम्मच 1-1 घंटे के अंतराल से लें। इससे सूखा हुआ कफ छूट जाता है। सूखे कफ के कारण होने वाली खांसी ठीक हो जाती है। दोस्तों, तुलसी का रस और अदरक का रस आधा चम्मच, मुलट्ठी का चूर्ण 1/4 चम्मच और 1 चम्मच शहद मिलाकर चाटने से कफ और खांसी दूर हो जाती है। इससे नींद अच्छी आती है। सांस के रोग, पसली में दर्द, बुखार आदि में भी लाभ मिलता है। तो दोस्तों, अगर आपको भी कभी सूखी खांसी या बलगम वाली खांसी है तो इन उपायों को अपनाएं और खांसी को जड़ से ख़त्म करें दोस्तों, और आराम पाएं। तो दोस्तों, कैसा लगा आपको ये वीडियो? लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और चैनल रेमेडी अपडेट्स को सब्सक्राइब करना मत भूलना। अब अपने दोस्त को इजाज़त दीजिए। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।